हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आई हूँ एक नई वीडियो के साथ और आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आप लोगों ने वो ऐड देखी है, वेगा 3-in-1 हेयर स्टाइलर। यस, ये है वो और आज हम करेंगे इसका रिव्यू। लेट्स गेट स्टार्टेड। ओह, बहुत बोल लिया मैंने फाइनली। गाइस, हम इस स्टाइलर से 3 डिफरेंट हेयर स्टाइल बना सकते हैं। फर्स्ट है, आप इससे हेयर स्ट्रेट कर सकते हो। ओके, इस साइड। सेकंड, इससे हेयर क्रिम्प होता है। एंड थर्ड है हेयर कर्ल। इसके लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। ओके, और यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। ओके गाइस, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये 360 डिग्री मूव होता है। तो अगर आप हेयर स्ट्रेट या कर्ल कुछ भी कर रहे हो तो ये कहीं नहीं फंसेगा, ये अपने आप मूव हो सकता है। ओके, नाइस ना। तो हम पहले करेंगे हेयर स्ट्रेट। ओके, तो वैसे तो मेरे बाल पहले से ही स्ट्रेट है, बट फिर भी थोड़े बहुत कर्व्स है, तो हम इसे पहले स्ट्रेट करके देखेंगे। अब हम करेंगे, इसे मैं बहुत दिन से यूज़ कर रही हूँ गाइस, तो इसकी हालत आप देख सकते हो। अब इसे हम प्लग करेंगे। गाइस, मैंने प्लग लगा लिया है एंड यू कैन सी रेड लाइट इज ऑन। अब इसे हम रखेंगे 2-3 मिनट्स गर्म होने के लिए। तब तक हम अपने बाल कोम करेंगे। यू कैन सी मेरे हेयर्स वैसे ही स्ट्रेट है। गाइस, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आप हेयर स्ट्रेट कर रहे हो, कर्ल कर रहे हो, तो प्लीज़ हेयर हीट प्रोटेक्शन ज़रूर यूज़ करना। ओके, तो हम भी यूज़ करेंगे। उप्स, ये तो हाथ में लेके लगाना है। आप देख सकते हो ये थोड़े से मुड़े हुए हैं, तो हम इसे स्ट्रेट करके टेस्ट करेंगे। ओके, पहले कोम कर लेते हैं। हम छोटे छोटे सेक्शंस लेंगे एंड देन आपको इसे एकदम स्कैल्प पे नहीं लगाना है, इससे आपके हेयर डैमेज हो सकता है। और यस, हेयर स्ट्रेट करते वक्त आपको यहाँ प्रेस करना है। हो रहा है, हो रहा है। अरे और इससे थोड़ी हीट भी निकल रही है, तो मुझे गर्मी भी हो रही है। ये तो हो गया, वाह। अब हम थोड़ा नीचे करेंगे। गाइस, इससे बहुत हीट निकल रहा है। और वैसे ही मैंने फ़ैन ऑफ रखा है क्योंकि फ़ैन की आवाज़ मुझसे ज़्यादा थी।
गाइस ये बहुत अच्छे से स्ट्रेट हो रहा है मेरा हेयर। You can see the difference. On this side. So ये स्ट्रेटनिंग तो बहुत अच्छे से हो रही है। अब मैं पूरे बाल स्ट्रेट करके आपको दिखाती हूँ। सो गाइस मैंने पूरे बाल स्ट्रेट कर लिए, आप देख सकते हो। बहुत अच्छे लगे गाइस। अब हम मूव ऑन करेंगे नेक्स्ट स्टेप, जिसमें हम करेंगे हेयर क्रीम। सो अभी हम हेयर स्ट्रेट कर रहे थे तो हमने ये वाली पार्ट यूज़ की। अब हम इसे बंद करेंगे, उसके लिए इस बटन को प्रेस करना है और यूज़ हेयर क्रीम करने के लिए। लेट्स गेट स्टार्ट। मेरा अलार्म बज रहा है 5:30। ओके, तो क्रीम करने के लिए भी हम स्मॉल सेक्शन लेंगे एंड इसको आपको ऐसे रख के प्रेस करना है। फिर थोड़ा नीचे। वाव, आई लव इट। गाइस आप देख सकते हो कितनी मस्त लग रहा है। वाव, थोड़ा और करेंगे। वाह यार ये तो अच्छे लग रहे हैं। तो एक्चुअली मैंने बहुत दिन से हेयर क्रीम नहीं किए थे। इसको आपको ज़्यादा भी प्रेस नहीं करना पड़ेगा, थोड़ा सा। ओ शायद मैं उल्टा यूज़ करूँ। बट इसे इस्तेमाल करते हुए अपने हाथों का ध्यान रखिए, वरना झटका लग सकता है। ओह माय गॉड, मेरे बाल बहुत लंबे हैं गाइस, थक गई मैं। यू कैन सी। सो आप क्रीम पर का इस्तेमाल करके बहुत कुछ हेयर स्टाइल कर सकते हैं। सो या देखोगे मेरे बाल कितने लंबे, इतने लंबे। सो या गाइस ये थे मेरे हेयर स्ट्रेट। अब मैंने कर लिए है क्रीम। अब हम करेंगे कर्ल के। तो लेट्स गेट स्टार्ट। सो गाइस अब हम हेयर कर्ल करने वाले हैं। कहाँ से स्टार्ट करें? ओके, तो हम इतना सा ट्राई करते हैं। इसके लिए आपको इसे यूज़ करना है। ओके, ये हेयर्स रखे। गाइस मैं फ़ोन में देख के कर रही हूँ, बट आप प्लीज़ मिरर में देख के करना, वरना आपको लग सकता है। भाई हैं, वाओ, रुक जा भाई। छोटू सा बाल है इसलिए। ओके, हम बिगर सेक्शन लेते हैं।
और यहाँ पे मिरर रख लेती हूँ। क्या हो रहा है? उसको हमें छोड़ देना और देखो यहाँ प्रेस करना है, होल्ड फॉर 5 to 10 seconds। Okay, so are you guys ready? Oh, wow, I'm loving it, guys। ये बहुत अच्छे लग रहे हैं। मुझे बहुत गर्मी हो रही है गाइस, मैंने फ़ैन ऑफ रखा। ओह वाओ, मैं और करूँगी अब, पूरे बाल कर लेती हूँ। नाइस, फटाफट। तो गाइस आपको अगर हेयर क्रीम या स्ट्रेट या फिर कर्ल करने हैं तो ये मशीन बहुत अच्छी है एंड बहुत सस्ती भी है। अराउंड 1400 to 1500 में आ जाएगी। ओके, वाओ, थोड़ी और करके देखते हैं। अब मैंने थोड़ी ज़्यादा बाल ली है, चेक करते हो रहा है या नहीं। उफ, मैं मिरर में ही देख के करती हूँ। One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। ये नहीं हुआ, शायद मैंने ज़्यादा बाल ले लिए। हम थोड़ी कम बाल लेंगे फिर करेंगे। इतना कम? नो नो। ओके, तो हम इतने बालों के लिए कर सकते हैं। होप सो अभी हो जाए। टू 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 टू। मुझ में इतनी पेशेंस नहीं है, जल्दी हो जाओ, जल्दी हो जाओ, जल्दी हो जाओ, जल्दी हो जाओ। ओके, तो हम खोलेंगे। हाँ, हुआ हुआ हुआ। मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि वैसे तो मेरे बाल स्ट्रेट है ना, मुझे कर्ली हेयर्स पसंद है। टन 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 टन। बस टू टू टू। गाइस प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना मुझ पे कर्ली हेयर्स अच्छे लग रहे हैं या स्ट्रेट। मुझे तो ये अच्छे लग रहे हैं। अब मैं पूरे बाल कर्ली करके आती हूँ। सो गाइस मैंने कर्ल्स कंप्लीट कर लिए हैं, यू कैन सी। वैसे तो ये वेव्स जैसे दिख रहा है,
मैंने सिर्फ नीचे नीचे के कॉल्स किए थे. सो या गाइस, दिस इज़ माई रिव्यू फॉर योगा 3-in-1 स्टाइलर. मुझे तो ये बहुत पसंद आया. आप लोग को वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो. बाय.